जी मैम, क्या नाम है सबसे पहले और कहाँ से आए हैं आप लोग? मेरा नाम स्वाति पटेल है और यूपी बरेली से हम मुंबई गए थे घूमने के लिए टूर पे, और वहाँ शादी भी थी। शादी में गए थे अपने मौसा जी के कितने साथ। लोग थे आप साथ में? हम 6 लोग थे साथ में। कौन सी गाड़ी में? ट्रेन से गए थे अच्छा ठीक। रिजर्वेशन करके। फिर वहाँ जाकर इनका एक्सीडेंट हो गया। वहीं सिल्वा हॉस्पिटल है, उसमें इलाज कराया, इनका ऑपरेशन कराया। और जो लोग साथ में थे उन लोगों ने साथ छोड़ दिया। कौन लोग थे? मेरे मौसा जी और मौसी जी थी। कौन सी गाड़ी में थे आप जब एक्सीडेंट हुआ? एक्सीडेंट हुआ तो एम्बुलेंस में थे। अच्छा। हाँ, और वो एम्बुलेंस वाला ड्रिंक करा हुआ था और उसको मिर्गी आया और एक्सीडेंट हो गया। चोट नहीं लगी। हाँ। अब आप कहाँ जा रहे हैं? अब मैं इस टाइम तो दिल्ली जा रही हूँ। दिल्ली से एम्बुलेंस करके फिर यूपी बरेली के लिए जाऊँगी। इनका नाम क्या है? इनके राजीव पटेल। ठीक है, आपका कहाँ किस तरह सफाई हो रही है और किन संस्था की दवा हो रही है? सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज निरंकारी बाबा की याद में आज ये सदगुरु वर्तमान सदगुरु माता सुदीक्षा जी की आदेश से सारे देश में निरंकारी भक्तजन स्वेच्छा से सफाई अभियान चला रहे हैं, जहां सभी अस्पतालों सरकारी अस्पतालों की सफाई स्वेच्छा से की जा रही है। साथ में वृक्षारोपण भी किया जा रहा है। सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज का कहना था कि स्वच्छ जीवन तो स्वस्थ जीवन, तन की भी स्वस्थता बनी रहे तो मन की भी प्रसन्नता बनी रहे। तन की स्वस्थता बनाने के लिए हमें बाहर का प्रदूषण दूर करना होगा और अंदर की स्वच्छता बनाए रखने के लिए मन की मलिनता दूर करने के लिए सत्संग का सहारा लेना होगा। इसीलिए सदगुरु बाबा जी की इच्छा अनुसार सारे देश में ये निरंकारी भक्तजन स्वेच्छा से बिना किसी स्वार्थ के सारे देश की सेवा करते रहें। मानवता है धर्म हमारा, हर मानव से प्यार करें, मानव है तो मानव जैसा क्यों ना हम व्यवहार करें, ऐसा ही हमारा नियम है। आज जेल एंड हॉस्पिटल में सारे और इधर मेडिकल कॉलेज के पास जो हार्ट का हॉस्पिटल है उस तरफ भी ये सेवादार सेवा में लगे हुए हैं। कितने सेवादारी कर रहे हैं आज? करीबन यहाँ 200 सेवादार इकट्ठे हो गए। किस तरह की गंदगी थी पहले? वो इतना मैंने देखा कि जैसे ये जो पार्क बना हुआ है ना, पार्क नहीं था पर ये तो कचरे का ढेर था कोई। तो इस तरह से मैंने सबको आदेश दिया कि इस तरह से सफाई कर लो ताकि ये पार्क लगे। जैसे आपका नाम? धम्मन दास निरंकारी सौंदर्य निरंकारी भवन। सरकार इस्तीफा दो, गैला सरकार इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, गैला सरकार इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, गैला सरकार इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, प्रताप सिंह खाचरियावास इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, प्रताप सिंह खाचरियावास। प्रदर्शन किया है और किसके खिलाफ ज्ञापन दिया है? राजस्थान सरकार के खिलाफ हमने ज्ञापन दिया है। और राजस्थान में जो दलितों के ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं, नागौर के बाद में बाड़मेर के बाद जैसलमेर, सीरियल वाइज जो लगातार ये दलितों के ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, तो इसके प्रति आरएलपी ने आज राजस्थान लेवल पे दलितों के पक्ष में और राजस्थान सरकार की विफलता को सरकार को जगाने के लिए जगह जगह पूरे राजस्थान में जिला कलेक्टर पे ज्ञापन दिया है और राजस्थान सरकार को चेता रहे हैं कि भी ये अत्याचारों जो दलितों के ऊपर और कानून व्यवस्था फेल हो रही है। राजस्थान में कानून नाम की कोई चीज़ नहीं बची है। तो राज्य सरकार अपनी नींद से जागे और जो कानून व्यवस्था को कंट्रोल करें ताकि इस तरह के जो ऐसा है गरीब और लोगों के साथ जो अन्याय अत्याचार हो रहा है, बर्बरता हो रही है, इस बर्बरता को रोकें और सरकार की जिम्मेदारी है कि प्रत्येक नागरिक सुरक्षा उपलब्ध कराए। आज जो स्थिति राजस्थान की हो रही है इसके खिलाफ और राजस्थान में जो भ्रष्टाचार हुआ परिवहन विभाग में उसकी सीबीआई से जांच कराने की मांग करने के लिए हमने आज पूरे राजस्थान में जिला हेडक्वार्टर पर सब जगह आरएलपी ने ज्ञापन दिया और राज्य सरकार को चेताया है कि भविष्य में। मेरा नाम जगदीश लांबा है, प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ आरएलपी का। ओम शांति। प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की शाखा धोला भाटा की ओर से विशेष आज 25 वर्ष सिल्वर जुबली का कार्यक्रम यहाँ लक्ष्मी गार्डन में हुआ है और इस अंतर्गत विशेष आज धोला भाटा सेवा केंद्र से एक रैली निकाली गई। शिव की बारात के रूप में निकाली इस रैली में माउंट आबू से पधारी हुई हमारी इंटरनेशनल स्पीकर राजयोगा शिक्षिका ब्रह्मा कुमारी शीलू दीदी जी और राजयोग संभाग की राजयोगिनी शांता दीदी जी मौजूद रहे। और यहाँ लक्ष्मी गार्डन पैलेस में हुए कार्यक्रम में जिन बहनों ने धोला भाटा सेवा केंद्र पर अध्यात्म की अलग जगाकर
चारों ओर ज्ञान का प्रकाश पहुंचाया, उनके सम्मान समारोह का कार्यक्रम रखा गया और बहुत सुंदर कल्चरल प्रस्तुतियां दी गई। मैं ब्रह्मा कुमारी रूप कौन है और किसके खिलाफ कराया तो क्या है मुकदमा? दिनांक 21 तारीख को श्री अरशद इंसाफ ने एक एप्लीकेशन हमें दी थी कि यासिर चिश्ती व 3-4 अन्य ने उनको सर्किट हाउस कमरा नंबर 3 के ऊपर आकर धमकाया, जान से मारने की धमकी दी। इस पर हमारे द्वारा संबंधित को पाबंद करवाया गया है व अन्य जो भी वैधानिक कार्रवाई है वो अमल में लाई जाएगी। खाली धमकाया, जान से मारने की धमकी दी, गाली की। चेटीचंड के पावन पर्व के उपलक्ष्य में 16 दिवसीय पखवाड़े का आयोजन किया जा रहा है, जिसके लिए आज स्वामी कॉम्प्लेक्स में शहर के सभी सामाजिक, धार्मिक, व्यापारिक संगठनों के प्रतिनिधियों द्वारा उपस्थित होकर के पूरे कार्यक्रमों को अंतिम रूप दिया गया है। आज की इस बैठक में 15 मार्च से जतोई दरबार नगीना बाग में संतों द्वारा धर्म ध्वजा फहरा करके पखवाड़े का शुभारंभ किया जाएगा। उसके बाद निरंतर रोजाना अलग अलग कॉलोनी में सामाजिक संगठनों द्वारा धार्मिक आयोजन किए जा रहे हैं, जिसमें पूज्य बैराणा साहब की मंडली, उनकी सवारी, प्रसाद व युवाओं टोलियों द्वारा छेज, मातृशक्ति द्वारा जुलूस के रूप में कार्यक्रम, युवाओं के द्वारा धार्मिक कार्यक्रमों के अलावा महापुरुषों के जीवन से प्रेरणा लेने वाले ऐसे कार्यक्रम प्रस्तुत किए जाएंगे। इस पखवाड़े के दरमियान ही उत्साही युवा देश प्रेमी शहीद हेमू कालानी की 97वीं जयंती आ रही है, जिस पर देशभक्ति आधारित कार्यक्रम भी होगा। सिंधियत मेले का आयोजन आज़ाद पार्क में 21 मार्च को होगा। 25 मार्च को चेटीचंड के अवसर पर शहर भर में निकलने वाले विशाल जुलूस के जगह जगह स्वागत के लिए भी चर्चा करके निर्णय लिया गया। वह सभी सामाजिक व्यापारिक संगठन उसका जोरदार स्वागत करेंगे। साथ ही अलग अलग कॉलोनी में होने वाले कार्यक्रमों के समापन के टाइम यहाँ पर विभिन्न विभूतियों से सम्मान किया जाएगा। कॉलोनी के अंदर सम्मान के रूप में महारानी लाडीबाई सम्मान, संत कंवरराम सम्मान व युवाओं के लिए शहीद हेमू कालानी सम्मान जैसे आयोजन किए गए हैं, जिससे सभी वर्गों को जोड़ करके इस तरह का पखवाड़ा आयोजित किया जा सके। आज का पोस्टर विमोचन भी किया है। अभी धार्मिक कार्यक्रम के प्रचार सामग्री का भी विमोचन समाज बंधुओं द्वारा। सर, ऑनलाइन ठगी को शिकायत आई? हाँ, उमेंद्र शर्मा है, उन्होंने रिपोर्ट दी थी कि मेरे मोबाइल पे एक मैसेज आया कि भाई आप जियो का 10 रुपये का रिचार्ज करवा लो, 1 साल के लिए वैलिडिटी मिलेगी। तो मैंने माई जियो ऐप से 10 रुपये का रिचार्ज कराया, तो मेरी और मेरी पत्नी के खाते से करीब 1.25 लाख रुपये डेबिट हो गए। सर कौन थे? नहीं, ये तो ऑनलाइन हुआ, उसमें कोई पता नहीं है। मुकदमा दर्ज किया, इसमें अनुसंधान जारी है। कोई ऐप वगैरह थी उससे डाउनलोड कराया किस तरह से? नहीं, वो तो उसमें मैसेज आया कि भाई आप 10 रुपये का रिचार्ज करो, तो उसने माई जियो ऐप से 10 रुपये का रिचार्ज किया और उसमें कोई टेक्निकली उसने कोई ऐसी चीज़ें बता दी होगी जिस वजह से उसके और उसकी पत्नी के खाते से करीब 1.25 लाख रुपये निकल गए। सर, आम जनता के लिए मैसेज है जी? आम जनता के लिए आम जनता के लिए यही मैसेज है कि इस प्रकार के जो भी लुभावने मैसेज आते हैं कि आपको ये गिफ्ट वाउचर मिलेगा या आप इतने रुपए का वाउचर ले लो, इतने रुपए की लॉटरी खुल जाएगी, इस प्रकार के लुभावने जितने उपहार आते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, आपके मोबाइल पे या आपके और किसी भी ऐप पे, उनको क्लिक नहीं करें, उनको सेलेक्ट नहीं करें, उन पे किसी प्रकार की रिएक्शन नहीं करें। सर, किसके अकाउंट से निकले हैं और कहाँ का रहने वाला है? नहीं, यहीं का है, हमारा महेंद्र शर्मा है, रामगढ़ थाना क्षेत्र का ही है। वार्ड के रहने वाले महेश शर्मा जी हमारे वार्ड के रहने वाले हैं, ताकि जो रिचार्ज करा रहे थे ऑनलाइन, आजकल पूरा अजमेर शहर देख रहा है कि ऑनलाइन ठगी किस प्रकार हो रही है। आप अगर रिचार्ज कराओ, मोबाइल फ़ोन ले या कोई भी ऑनलाइन चीज़ ले,
खुद स्वयं जाके रहो, खुद स्वयं जाके अपने मोबाइल वगैरह हर चीज़ खुद दो, क्योंकि मेरा पूरा अजमेर शहर को ये संदेश देना है कि आजकल जो ऑनलाइन वाले ठगी करने वाले इतने सक्रिय हो गए हैं कि आदमी को पता भी नहीं चलता, और अपनी मेहनत की गाड़ी कमाई से कमाए हुए पैसे ये ऑनलाइन ठगी वाले एकदम उनके पैसे चोरी कर लेते हैं, और वो किस प्रकार कमाते हैं। इस मंदी के दौर में जिस गरीब आदमी के लिए 1 रुपया भी बहुत कीमती है, कि लोगों के किसी के 10,000 किसी के 20,000, जो महेश शर्मा जी उनके 1.25 लाख रुपए की ठगी हुई है। मैं प्रशासन से ये निवेदन करूंगा और आपके मीडिया के माध्यम से ये निवेदन करता हूं कि ऑनलाइन चीज़ कोई भी खुद के सेम से लेवे तो, वरना तो किसी के भी उसके लिए ना लेवें, क्योंकि ऑनलाइन ठगियाँ बहुत ही ज़्यादा हो रही है। आए दिन देखते हैं कि ऑनलाइन ठगी के अंदर करोड़ों रुपए लाखों रुपए की ठगियाँ हो रही है। मैं अजमेर शहर को ये संदेश देना चाहूँगा कि जितना भी लेना हो अपने चेक द्वारा या कैश में जाके खुद स्वयं लेवे, किसी के ऊपर रिचार्ज वगैरह इसके अंदर ना लेवें। किस प्रकार उनकी चोरी? इनके ऑनलाइन ये मोबाइल में रिचार्ज करा रहे थे, इसके लिए जैसे इन्होंने रिचार्ज के लिए अप्लाई करी ऑनलाइन के लिए, और उनके 1.25 लाख रुपए उड़ गए। आपका नाम? पार्षद रईस है। नाडी में, जवार की नाडी, वहाँ 7 बजे गए थे हम, और जो रात को वापस आए 10 साढ़े 10 बजे 11 बजे ये वारदात हुई है। मतलब इंतजार ही देख रहे थे कि हम घर से निकलें और पीछे से ये कार्रवाई करें। क्या क्या सामान था भैया आपके? हमारे 25,000 रुपये केस था, और गोल्ड वगैरह था, 2.5-3 लाख रुपए का गोल्ड था। गोल्ड में क्या था भैया? गोल्ड में झूमरी थी, और पाइजब थे, और वो थे नथ, और टीका, रखड़ी, और कणकती। इसके अलावा और क्या सामान था? बस ये 4-5 आइटम थे। नहीं, आपने एफडी का भी बताया था। एफडी थी, और बैंक की डायरियाँ, पासबुक, सब आधार कार्ड वगैरह ये सब पड़े थे। कितने लाखों की थी? एफडी तो थी 5-5 लाख रुपए की। ये सब आइटम क्या उसमें अलमारी में था? उसमें बक्से में ही था। सब ले गए वो? सारा पूरा बक्सा उठा के ले गए, अलमारी में कुछ नहीं मिला था जी। रिपोर्ट करा दी आपने? मुकदमा दर्ज करा दिया आपने? हाँ सर। कौन से थाने में? रामगंज थाने। टोटल चोरी कितने की है? टोटल माने तो अपन टोटल चोरी कम से कम होगी 10-12 के आसपास होगी। 10 तो मान 10-12 लाख की होगी। कौन सी जगह है? सुभाष नगर। आपका नाम बताइए। विजय नाम है मेरा। आज जेपी नड्डा जी के पुत्र की शादी है। इस शादी में शरीक होने के लिए वो पुष्कर के एक रिसोर्ट में आए हैं, और हमें सौभाग्य मिला भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को उनका स्वागत करने का। और उन्होंने जो कुछ कहा है, निश्चित रूप से आज की परिस्थितियों में पूरा देश और विश्व नरेंद्र मोदी जी द्वारा कही गई एक एक चीज़ को अक्षरश वो मानवता के लिए कितनी सटीक है, इस देश की उन्नति के लिए कितनी सटीक है, वो उन्होंने यहाँ बयां किया है। और निश्चित रूप से आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से उत्तरोत्तर प्रगति कर रही है नड्डा जी के नेतृत्व में, उसी प्रकार से हम आगे बढ़ते रहेंगे। और भारतीय जनता पार्टी का विस्तार प्रत्येक गांव, ढाणी और प्रत्येक वर्ग तक पहुँचाने की कोशिश। जी सर, किस संबंध में? देखिए, आज हमारा जो उर्स का इंतज़ाम लग रहा है, जिसमें कि आज रात से हमारा उर्स का पूरा डिप्लॉयमेंट हो जाएगा, उसकी ब्रीफिंग है इस समय। थोड़ी देर में हम पूरा सभी जाब्ते को ब्रीफ करेंगे, उन्हें क्या क्या ध्यान रखना है, क्या क्या ड्यूटी करनी है, उसके बारे में पूरी ब्रीफिंग का हमारा आज का प्रोग्राम है। और लगभग 1 घंटे के ऊपर ब्रीफिंग चलेगी। उसके बाद में आज रात पहली शिफ्ट 12 बजे शुरू होगी, जिसको डिप्लॉय करेंगे। लगभग कितना जाब्ता लगाया गया? लगभग टोटल 5,500 जाब्ते का डिप्लॉयमेंट है, जो कि 3 शिफ्टों में कहीं कहीं पर और कहीं कहीं पर 2 शिफ्टों में काम करेगा। जैसा मैंने बताया, कहीं कहीं पर 2 पारियों में और कहीं कहीं पर 3 पारियों में जाब्ता लगा हुआ है। सर, सीओ भी इनमें? हाँ, सभी को शामिल करते हुए लगभग 5,500 का जाब्ता।